परिंदों का कारोबार अगर आप करना चाहते हैं तो दो कैटेगरीज ऐसी हैं जिनसे हम पैसे कमा सकते हैं, वो मैं आपको डिटेल से बताता हूँ। पहले अपनी प्रोडक्ट आपको इंट्रोड्यूस करवाऊँ। तकरीबन 100+ हमारे पास आइटम्स हैं। जैसे एक ये वाला हमारे पास हैंगिंग स्विंग है सॉलिड वुड में, हमारे पास ये 2 स्टेप स्विंग है सॉलिड वुड में, हमारे पास ये नॉर्मल स्विंग है सॉलिड वुड में, बास्केट शेप पे स्विंग है सॉलिड वुड में, टी स्टैंड है, कस्टमाइज साइज़ आप करवा सकते हैं, ये 1 फुट का आप 3 फुट तक करवा सकते हैं। प्ले स्टैंड है 3 स्टेप वाला, जितना मर्जी कस्टमाइज आप करवा सकते हैं। हमारे पास टी स्टैंड है जिसमें लैडर है और उसके साथ ये स्विंग है। टेम बर्ड के लिए बड़ा मुफीद है या केज के लिए भी बड़ा मुफीद है। परिंदों के लिए ये ब्रीडिंग पाउडर है बेहतरीन 100% फार्मूले के साथ। उसके अलावा हमारे पास प्ले स्टैंड है जिसमें एक ये वाला झूला है, ये झूला परिंदा यहाँ सीढ़ी से ऊपर आता है, बैठता है, इंजॉय करता है, यहाँ दाना वगैरह खा लेता है। उसके अलावा ये लैडर वाला स्टैंड है, इसमें भी इसी तरह परिंदा ऊपर आएगा, यहाँ बैठेगा, यहाँ बाउल लग जाता है और यहाँ पर स्विंग का इस्तेमाल कर सकता है। उसके बाद हमारे पास ये लैडर स्टैंड है। उसके बाद हमारे पास ये स्टिक के साथ स्विंग मौजूद है। हटनुमा मतलब ये आम स्पैरोज़ के लिए या परिंदों के लिए इस्तेमाल होने वाली झोंपड़ी है। कार्गो केज है, लोहे में बना हुआ बड़ा सॉलिड है। ट्राइएंगल हैंगिंग स्विंग है। उसके बाद सर्कल स्विंग है, लैडर सॉलिड वुड में है, ये सारे 3 स्टेप स्विंग है। उसके बाद हमारे पास ये सॉफ्ट वुड में जो है ना लैडर है, ऑस्ट्रेलियन पैट फिंचेस के लिए बेहतरीन है। उसके बाद 2 स्टेप स्विंग आपको पहले भी दिखाया है, ये भी वही है। 3 स्टेप नॉर्मल वुड में स्विंग है। ये बेल के साथ स्विंग है जो थोड़ा सा फैंसी बनाया गया है। ये वाला जो है ये किकर नुमा बना होता है, ये रॉज वगैरह के लिए जितने भी सॉलिड वुड में ये बड़े परिंदों के लिए बड़े मुफीद हैं, चाहे ये हो, ये वाला हो, ये हो या ये वाला हो। उसके बाद ये ट्राइएंगल शेप में स्विंग है, ये यू शेप में स्विंग है नॉर्मल वुड में, ये सॉलिड वुड में साइज़ बड़ा है यू शेप में, ये टी नुमा स्टिक है। उसके बाद ये हमारे पास प्ले स्विंग है सॉलिड वुड में, ये हमारे पास यू शेप में नॉर्मल वुड में स्विंग है। रेट इनके बड़े मुनासिब होंगे। ये बड़े साइज में बड़े परिंदों के लिए स्विंग जो है ना स्विंग है सॉलिड वुड में। ये हमारे पास जो है ये रिलैक्सिंग स्टैंड है, ये नॉर्मल वुड में प्ले स्टैंड है। 3 स्टेप स्विंग है नॉर्मल वुड में, 2 स्टेप स्विंग है नॉर्मल वुड में। उसके अलावा अच्छी क्वालिटी में पॉट है, नॉर्मल क्वालिटी में पॉट है और डिफरेंट साइजेस में मिल जाएंगे। ड्रिंकर फीडर है, जिस तरह इसके ऊपर 1.5 लीटर की बोतल लगाकर हम पानी लगा सकते हैं, गर्मियों में सर्दियों में बड़ा कारआमद है। सॉफ्ट फूड के लिए ये हमारे पास हैंग होने के लिए ये पॉट है। उसके अलावा ये अच्छी क्वालिटी में सॉफ्ट फूड के लिए पॉट है। उसके अलावा ये हमारे पास हार्नस है जिसे हम परिंदे को